और भाई कैसा है तू? अरे जल्दी आओ जल्दी, लड़की आ गई लड़की। अरे चमन ये क्या बोल रहा था? भाई ये बोल रहा था कि लड़की आ गई। लड़की आ गई? अरे भाई सबसे पहले मैं पटाऊंगा उसे। भाई तू देखियो, इससे नहीं पटेगी, मैं पटाऊंगा। अरे चमेली मैं भी लड़की पटा लूं? चुपचाप बैठे रहो इधर, लड़की पटा लूं। अरे मेरे पास एक आइडिया है। देख चमेली खाना खत्म हो गया, मैं अभी और खाना लेकर आता हूँ। रुको, तुमने मुझे क्या बेवकूफ समझ रखा है?